हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू व्लॉग। सो आज का व्लॉग है बहुत स्पेशल क्योंकि आज है अभय अष्टमी और मैंने रखा है तेजस गुप्ता के लिए फास्ट। सो मेरे पास इस बार उसके नाम भी है मेहंदी में। सो मैं ज़्यादा लेट नहीं करती हूँ, मेरा खाना रेडी हो चुका है, मंदिर रेडी हो चुका है। ये मैंने बनाया है, इस बार जल्दी जल्दी ऐसे ही बना पाई हूँ पर मुझे बहुत सुंदर लग रहा है। मंदिर छोटी सी ऐसी थोड़ा सा कर दिया है। यही है मेरा एरिया जो मैंने किया है। मूविंग ऑन, अब मैं जल्दी से जा रही हूँ रेडी होने के लिए। आउटफिट तेजस आउटफिट है, फेस वॉश। अब जा रही हूँ जल्दी जल्दी से मेकअप करने के लिए। ये 2 शेड्स मिक्स करके लगाती हूँ बिकॉज एक बहुत लाइट आ गया था और एक बहुत डार्क, तो ये दोनों मेरी स्किन के अकॉर्डिंग नहीं थे। सो मैंने फाउंडेशन लगाया, मेरा बेस बन चुका है एंड नाउ कॉम्पैक्ट, जो बहुत इम्पोर्टेंट होता है बेस को लॉन्ग रखने के लिए। एंड मोर ऑल्सो डन। आपने अभी भी मेरा नाम नहीं लिखा। तेजस लिखा है मैंने मेहंदी में नाम। आओ बताओ। आपको 10 out of 9। ओके। कोहली ने 22 रन बनाए, यहाँ पे 99 पे खेलते हुए बड़ा बॉल, बहुत बढ़िया, जहां से ये सफर। इसके लिए गिफ्ट आया। तेजस से बिल्कुल भी पेशेंस नहीं रखा जा रहा है, उसको अभी चाहिए। खोल लो आप। ये पैटर्न, अरे यार ये कैसे निकलता है? ये बनाया है खाना, टमाटर आलू, मेथी आलू, भिंडी, रायता, पूड़ी कचौड़ी और हलवा। तो मैंने अपना फास्ट खोलने जा रही हूँ एंड पूजा वगैरह हो चुकी है। सो मिलते हैं खाने के बाद। बहुत ज़ोर वाली भूख लग रही है क्योंकि एक्चुअली मुझे कोल्ड हो रहा है और थोड़ा सा फीवर वाला लग रहा है। आई डोंट नो बट दोनों चीज़ हो रही है। पूरा डे पता नहीं कैसे निकाला है मैंने। सो बाद में मिलते हैं।